नमस्कार, वेलकम टू द फर्स्ट एपिसोड ऑफ कथा विद कलाकार। कथा विद कलाकार, एज द नेम सजेस्ट, इट इज एन इनिशिएटिव बाय रुद्राक्ष फाउंडेशन वेयर वी गेट एन अपॉर्चुनिटी टू इंटरैक्ट विद सम कलाकार और द आर्टिस्ट हु गेव द लाइफ टू द आर्ट। दिस इज अ चांस टू विटनेस द जर्नी, द सक्सेस स्टोरी and their achievements. The legendary artist we have today is Guru Srimati Meera Das. She needs no introduction in Odissi industry. Also, we have her senior disciple, Sasmita Panda. Sasmita Panda is one of the youngest and promising Odissi dancer of this generation. She is also a part of internationally acclaimed Gunjan dance repertory. She started her dance at a very tender age, and now she is known for her fluid body movement and facial expression. Today, she will be performing Lajore Sorigo Liajo, the romantic, the sensuous depiction of the joy of beautifying self by Radha. As she gets ready for her Lord Krishna, she sings how she blossoms, yet shrinks, as she gets dressed up for Krishna. She melts with the thoughts of Lord Krishna. She breaks all the barrier to unite with her soulmate, her love. Dance choreography by Guru Srimati Meera Das. Music by Srinivas Satpathy and Agnimitra Behera. Presenting by Sasmita Panda. Lajore, Lajore
ধরিনেলে সচেতন বজাই মুরলি স্বন সদনে মন নরহি সদনে মন নরহি সদনে মন হেলা বেগ সজরে তারি ধম তারি তারি ধম তারি ধম তারি ঝম তারি তা ঝম তারি তা ঝম তারি তা ঝম তারি তা ঝম তারি ঝম তারি ঝম তারি ঝম তারি ঝম তাদেনু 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 ঝম তারি ঝম তারি তা তারি ঝম তারি ঝম তারি তা জম তা জম তারি তা জম তা জম তা জম তা জম তারি জম তারি জম তারি তা তারি জম তারি জম তারি তা তারি জম বজাই মুরালি স্বন নেলে সচেতন নরহি সদনে মন নরহি সদনে মন হেলা বেগ সজরে লাজরে সরি গলি আজ লাজরে সরি গলি পদমারে নিদাপ সরেনে সমাম সগপ সনিদা পদ দনে নিশা সুনিতা কেতে ছন্দ কলে বলে বরতেলি হাজরে লাজরে সরি গলি আজ লাজরে সরি গলি আজ
पारु कुंज निर्णय न रहिला मोर भय जीवरु कुंज निर्णय न रहिला मोर भय जीवरु कुंज जीवरु कुंज निर्णय न रहिला मोर भय भइले जानि न जानि भइले जानि न जानि भइले जानि न जानि कर कुंजरे लाजरे सरी गली आज लाजरे सरी गली आज सुनी दूती कहे भाषा कुणिए के लोक हसा सुनी दूती कहे भाषा कुड़िए के लोक हेर सर भावी कहे हेर सर भावी कहे कवि द्वी जरा जरे लाजरे सरी गोलिया लाजरे सरी गोलिया जा सजनी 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 लाजरे सरी गोलिया जा लाजरे सरी गोलिया जा लाजरे सरी We would like to thank Sasmita Panda for this beautiful performance. And now we are coming to the next segment by Guru Srimati Meera Das. Guru Srimati Meera Das is one of the most distinguished Odissi dancers of this era. She is known for her unique dance style in Odissi dance. Initially, she received training
under Guru Gangadhar Nayak, where she mastered in the acrobatic form of Odissi dance, that is Bandhan Ritya. Later, she got the chance to get training under Padma Vibhushan Guru Keluchan Mahapatra and Padma Shri Guru Gangadhar Pradhan. She started Gunjan Dance Academy in Cuttack, and for last 2 decades, her academy has been performing worldwide. Today, she will be sharing her views on the new thoughts in Odissi choreography, keeping the tradition intact. After that, we will have a question answer round. Thank you. आजर आम टॉपिक जहाँ रखीचे न्यू कोरियोग्राफी और न्यू वर्क विथ योर ट्रेडिशन आउ स्टाइल को बजाय रखिकी कीप इंटैक्ट जोटा भितर ट्रेडिशन भितर रहिबा एट द सेम टाइम किछि नुवा जिंस करिबा काहेकि ना आजिकालिका जेते फास्ट दुनिया हलानी आमे तांक संगे कोप अप करिया दरकार केते प्रकार कंपिटिशन हलानी जेतेबेले आमे नाच आरंभ करथिलु कंप्यूटर तो मो देखि नथिलि कंप्यूटर देखिलु कंप्यूटर केमती काम करा जाय सेटा भी देखि नथिलु जानि कंप्यूटर तो देखिलु ऑब्वियसली तार काम केमती जानि केवल जेतेले आमे नाच आरंभ करथिलु मो से सब्जेक्ट को आसिया पुरु रे आमे मुटिके मोर एक्सपीरियंस एंड आजिकर सब्जेक्ट पई मो एक्सपीरियंस टा केते महात्म्य माने लाइक केते इंपोर्टेंट सेटा भी आमे टिके डिस्कशन करिया ताले आजिर टॉपिक टा को आमे कनेक्ट कर पारिया प्रथम होचे आमे पिला जेतेले जन्म मृत्यु भलिया किछिटा जिंस धार्ज्य हेटा आमे चाहिले भी ताकु आम सेटु बाहर करि परे ना आम डेस्टिनी जो जिनसटा सेटा आमको मानिवक पडियो मु आंदपुर जन्म होइतिली केउंझर जिल्ला रो मु दिने नाचिकी निजको गोटे डांसर हिसाब रे तमनक बाखरे आज बसी बोली सेतेबेले के स्वप्न रे भी भाबि नथले मु निजे भी जान नथली सो इट इज ऑलवेज डेस्टिन्ड मु एबे विश्वास करूची जेते विथ एक्सपीरियंस मु विश्वास करूची प्रथम रु मोर भगवत विश्वास बहुत जे ठाकुरंकर जहा इच्छा सेया हुए किंतु मनीष आमर जो सर्कमस्टानसेस आज आम भल पाठ पढ़ू का भल खेल सब थे गोटे भल कर जो प्रयासटा से आसे पिलादिन बहुत छुआ समस्त लक्ष लक्ष पिला जन्म होती समस्त कौन आईडिया जे आम भल करूँ कि गरीब श्रेणीर लोक से मैंने पेट पटना पोषापी किए भिक मागला किए कम कला सर्कमस्टानसेस नहीं कि जो जो पर आम जन्म होचे प्रथम कथा तार इनफ्लुएंस अपब्रिंगिंग जोटा आम कहू मनुष्य केमिति गोटे परिवार रे जन्म हैला माँ कौन करछि सेटा झियो आगे देखिबो माँ रो इन्फ्लुएंस रे पिला उपरे पड़े बापा केमिति ताकु गाइड करछि के बापा ताकु केते डिसिप्लिन रे आनछि सेटा भी पिला सिखे प्रथम गुरु होचंदे हमर बापा माँ सो एनु मोर जन्म कथा जतले कहिबी प्रथम कथा कहिबी आई वाज डेस्टिन्ड और भगवान कर मोर माने तांकर मोर थिला मो भाग्य रे जे मु सेमितिया परिवार रे जन्म नेबी जन्मरु आज पर्यंत सब कथा जदि मु भाभी मु करिछि सेटा मु किछि करिनि सब मो पु एबे कहला बेला सब से कालिया इच्छा तार इच्छा रे समझ जो कहंती मो बिना माने कोन गोटे कथा नै हमरे करी कराउ थाए मुही मो बिना अन्य गति नै एक्चुअली तमे जदि आउ टिके वॉइस हले रियलाइज करिवो सेही ही सब करौछि आज मु जहा करछि सेही करौछि कहा माध्यम रे त करिवो मु गोटे तांकर माध्यम तांकरी सेवा करुची एणु सीए हूँ मोर माने मुझे मध्यम सीए मत या सेवा करने सो सेटा खाली आजिकार आजीर मु नुहे मो सांगे रे बहुत जिनस जोड़ाही जन्मरु आज पर्यंत जमती जन्म हैलापर बापमा मानने श्रद्धा स्नेह गाइडेन्स मनीष पिला तुम मैंने जमी बढ़ई चो मुझे सेमती बढ़ई पिलादे धूल खेल कथा जी बदमाशी करा कथा सबू करु मो भाया जो गोटे जिनस कहे ना रिदिमटा तांको द्वारा प्रदत्त जन्मरु रिदिमटा कौन सी पृथ्वीर मो भाषा रे पृथ्वीर कौन सी गुरु गुरु के मो मोर गुरु केलुचरण महापात्र आरंभ करी गंगाधर प्रधान आरंभ करी गंगाधर नायक आरंभ करी केही भी पृथ्वीर गुरु तुमको ताल सिखेई पारिबो नाही इट इज ऑलवेज ब्लेस्ड आई मीन तुम्हें जब जन्म होच तुम्हें जन्म होच से कला नहीं कि से भाग्य नहीं कि जन्म हो तुम आज डांसर हो पार तुम मैंने निजे नोट कर तुम क्लास पिला तुम केत क्लास पाठ पढ़ुल आज ता भितर दुज पिला नाचल कौन पर बिकज यू आर ब्लेस्ड भगवान तुमको आशीर्वाद तुम उपर अच्छे तुम आज डांसर हो पार से केवल आमर प्रचेषा ही आमको आगे नहीं कथा आम कहीपर नहीं पारिश्रिक परिस्थित आम जहाँ देखुचे आम जहाँ शिखुचे आम मैंने आमर
पूर्वपुरुष मान विषय जाणीचे मो जेजेमा को देखी मो जेजेमा पर पीढ़ी होती मो माँ बापा देखी तापर पीढ़ी मो पर पीढ़ी मुझे देखिली मो पर मोर नाती नातुणी भी मुझे देखिली सो आम से जहाँ देखिले आम फॉलो कर तापर आमे तांकु फॉलो करी कि आम जीवनचर्या सहित आउ टिके आगो को गले आउ किछि नुवा कथा देखि मु तांकर नुवा कथा टू सिखिली नुवा धर मु आज तम मानकर ए जो मीडिया जिनस मु पिलांग देखिले से माने केमती सब फेसबुक लाइव करचोंदी कोन सेटा भी मु सिखिली धीरे धीरे सेही जो शिक्षा को नेकि हमकु आगो जिबा किंतु मु एठी कहि राखिया को चाहिबी मोर एटा निजस्व मतामत मु जत्ते आगो को गले भी मु गोपबंधु दास आ उर्मिला दास को झियो मोर जन्म आंदपुर रे मुझू बड़ी से भूलनी मल्ला पर्यंत भी भूल भूली पार कि आम बापा ना भूली पार भूली पारानी बापा जो शिक्षा देटा कि भूली पार कि भूली पारानी जदि बापा आमको भल शिक्षा दे भल शिक्षा आमर निजर बुद्धिमता यहीटा को मिसिकी आम आगक जाए आम आगक दी लाइन आगक पादे बढ़ी पार जदि मोर बापा बहुत बहुत परिवार एमती अच्छे बापा हल कर पिला भल पाठ पढ़ी मनीष होती हल कर बापार जो तार जीवनचर्या तार मूल्यबोध जदि से लोक बुझला से रूटा भूलबनी परिश्रम कौन से बुझला आगक जाकि विद्या भगवान दे विद्यार आगक जीव कि तार रूटा से केवे भूलवा उचित नुह बहुत जगार से रूट भूली जाऊँ लोक बापमा पढ़ी था गाँव में कहीं आगक जाऊँगी मु विश्वास कैनि मु विश्वास कै मोर जेहे मोर मतामत तुम मत डाक मु मोर निजस्व एक्सपीरियंस कह चाहूँगी जो बापा मत सैकल आस स्टाण छाड़ू जो मुझे भुवनेश्वर आसुली जो माँ मो माँ टीचर थे स्वल्प सीमित पैसा भितर मुझ पाठ भी पढ़ी मत नाच शिखापे नाचर जो गहना गांठी से गुड़ा भी करने को आमको पड़ता से लिमिटेड सोर्स भितर से मत सब जोगे एणु सब विश्वास कै भगवान बोधे मत आशीर्वाद कर फैमिली से नाचटा आज रखिपार सी हूँ मो बैकग्राउंड आंदपुर शिक्षा करने कौन से सुविधा आज भी ना टू बी अनेस्ट आज भी ना कि जगार कटक रु जे गुरु जी आते शिखेले भल शिखे बोली गुरु गंगाधर नायक को मो बापा डाक से मो बापा कौन जानते कौन ओडिसी नृत्य कौन बेसिक कौन चौक कौन त्रिभुवन से किसी जानना इवेन तुम बापा मैंने समस्त कौन नाच विषय जानते कि से समय नाच गीत कलिया मैंने तुम्हें बजारी होगल तो से झीओ पाटे गोटे नाच गीत करने बाहर को जाऊँ मैंने गाँव में जमी सब लोक मैंने कहते ए मैंने बहुत गाँव में लोक मैंने आक्सेप्ट करना नाचटा गोटे क्यारिययर नहीं कौन कर झीओ तो सेतर जो गंजड़ा लोक कथा से बापमा शुणी मुझुनी मुझे भी मुगेन आई वाज फोकस्ड सो मच मुझे मोर नाचर एत निशा था से गुड़ा शुणा को मोर समय भी नाला सो प्रोबेबली जो लोक मैंने मत कौन कौन नाचुच्छी कुआडे पलैबनी क्या सांगे जीवनी दिस दिज आर द वर्ड्स लोक मैंने कहते से लोक मैंने आजिका दिन में मुझे गले मो पाखक आस देखापी से मोपाई गोटे बहुत बड़ गर्वर विषय नुहे कि मोपाई गोटे चेंज नुहे कि जो लेवल आम नाच को रखुले से गोटे रेस्पेक्टेड लेवल को आसवापी कि आमर प्रचेषा रही कहि से आमर प्रचेषा आमे जदि हाँ से लोक कहते मो बापा है झीव पिलाटू केमी बाहरदेवी झीव पिलाटू केमी कहते नाच शिखेबी जब सेमती कही था हे तो मुझे ये पहुँची पार ना एपाई केवल मु नुहे मोर प्रचेषा बापमा मैंने प्रेरणा बापमा साहय आमर एकाग्रता से सब जाक मिसिकी तुमको गोटे जगार पहुँचाप निश्चित भाव साय कर यही सब छोट छोट जिनस गुड़ा तुम्हें विथ एक्सपीरियंस से गुड़ा मोर मन अच्छे मोर एया मोर सेमती होता मो जेजेमा एमती मत गाली करते मो जेजेमा मत एया ना देते मो जेजेमा एमती चलुले संठना कौन थी से गुड़ा मुझे देखी आज जदि नाचरे मो ये अभिनय धर मुझे आज जो सी जो अभिनयटा कला मुझे तार उपर मोर मोर एटा गोटे कोरियोग्राफी सो मुझे बेस करके कथा हबा आम धर ये आइटमटा भाविली मुझे प्रथम कथा गोटे मनीषर नेचरटा तार एक्सप्रेसन रिफ्लेक्ट करे तुम्हें गोटे डांसर विषय किसी जान ना डिफरेंट कथा तुम्हें किंतु तुम्हें जदि तुम्हें आनालीज कर चेष्टा कर गोटे डांसर को तुम्हें जाच बै हार्ट मानने से भितर इन एंड आउट जाच तार परफॉर्मेंस रे तुम्हें बुझीपार आईदर तार मुहर जो गोटे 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 डांसर बहुत भल नाचती मुहर कि गोटे प्राइड थी
ମୁଁ ନାଚେ, ସେ ମୁଁଟା ଦିଶେ ପୁରା, ମୋତେ ଦିଶେ, ମୁଁ ଜାଣିନି। ମୁଁ ଭାବୁଛି ଅନ୍ୟମାନେ ଆଜ୍ ଏ ଡାନ୍ସର ତୁମମାନେ ନିଶ୍ଚୟ ଫିଲ୍ କରୁଥିବ, ଗୋଟେ ମୁଁ ଅଛି, ସେ ମୁଁଟା ଯେତେବେଳେ ଆସିଲା ମୋତେ ଲାଗେ ସେଇଠି ତୁମର ଲାଇଫ୍ଟା ଏଣ୍ଡ। ଏନିୱେଜ୍, ତ ସେଇଟା ଗୋଟେ କଥା। ତା ଛଡ଼ା ଯେତେବେଳେ ତୁମେ ନିଜକୁ ଡେଭଲପ୍ କରିବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କରୁଛ, ମୋତେ ଲାଗେ କି ଆମେ ସମସ୍ତଙ୍କର ଜିନିଷଟାକୁ ଦେଖିବା କଥା। ମୁଁ କ'ଣ ଭଲ କରୁନି ବା ମୁଁ ଭଲ କ'ଣ କରୁଛି, ଆଉ କାହାଠୁ ମୁଁ ଇନ୍ସପିରେସନ୍ ନେଲେ ମୁଁ ଆଉ ଆଗକୁ ଭଲ କରିପାରିବି। ମୁଁ କହିବିନି କପି କରିବା, ଏଇଟା କପି କଲେ ବି ତୁମେ ନିଜସ୍ୱ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଶୈଳୀରେ ତାକୁ ଯଦି ପ୍ରେଜେଣ୍ଟ କଲ, ସେଇଟା ତୁମର କପିରାଇଟ୍ ହେଲା। ତୁମେ କହିବନି ଯେ ଏଇଟା ମୁଁ ତାଠୁ ନେଇ ଆସିଛି ଦେଖିକି। ତୁମେ ଯଦି କପି ପେଷ୍ଟ କରିବ, ଅଭିୟସ୍ଲି ତୁମେ ସେଇଟା ଲୋକମାନେ ବି କହିବେ, ଆରେ ଏଇଟା କପି କରିକି ଏଇଠି ପେଷ୍ଟ କରିଦେଇଛି, ଏଇଟା କପି ହେଇକି ଏଇଟା ହେଇଛି। ସେଇଟା ଲୋକମାନେ ଆଜିକାଲି ବହୁତ ବୁଦ୍ଧିଆ ଆଉ ବହୁତ ତାଙ୍କର ନଲେଜ୍ ବହୁତ, ଆଉଟଲୁକ୍ ବହୁତ, ତେଣୁ ସେମାନେ ସମସ୍ତେ ଜାଣେ। ଆମେ ଚେଷ୍ଟା କରିପାରିବାନି ଯେ ଆମେ ଭାବିପାରିବାନି ଯେ ମୁଁ ଯାହା ନାଚିଦେଲେ ଲୋକ ତ ତାଳି ମାରିବେ, ନୋ। ଆଜିକା ଅଡ଼ିଏନ୍ସ ଡିଫରେଣ୍ଟ, ସୋ ଆମକୁ ଆଜିକା ଅଡ଼ିଏନ୍ସ ସାଙ୍ଗରେ କାମ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ଯେମିତି ପାନ ଦେବା, ଏମିତି ଛୋଟ ଛୋଟ କଥା। ସାର୍ଙ୍କଠୁ ତ ମୁଁ ବହୁତ ଜିନିଷ ଅବଜର୍ଭ କରିଛି। ଆପାର୍ଟ ଫ୍ରମ୍ ସାର୍, ଯେତେବେଳେ ମୁଁ କିଛି ଚାଲି ବା ନମସ୍କାର କରିବା ବା ଆଉ କିଛି କଥାବାର୍ତ୍ତା କରିବା, ନିଜ ଭିତରେ ଯେଉଁ ଲଜ୍ଜିଆ, ଏଇସବୁ ଜିନିଷଟା ନିଜର ନେଚର ଉପରେ ଡିପେଣ୍ଡ କରେ। ମାନେ ସେ ଯେମିତି କହିଲେ, ଆକ୍ଚୁଆଲି ଯେତେବେଳେ ଗୋଟେ ଡ୍ୟାନ୍ସର୍ର ନେଚର ତୁମେ ବୁଝିପାରିବ, ତା ସେଇ କ୍ୟାରେକ୍ଟରକୁ ତୁମେ କ'ଣ ଦେଇକି ସଜେଇ ପାରିବ, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଏଗେନ୍ ଗୋଟେ ଗୁରୁର ନଜରରେ। ମୁଁ ଭାବୁଛି ଗୋଟେ ଟିଚର୍ ନିଶ୍ଚୟ ବୁଝିପାରିବ ଯେ ଏଇ ଝିଅଟାର କି ଏଇ ପୁଅଟାର ଏଥିରେ ଶିବଙ୍କ ଅଙ୍ଗ ଭଲ ଦିଶିବ, ଏଇଠି କୃଷ୍ଣ ଭଲ ଦିଶିବେ। ସେଇଟା ତୁମର ନିଜର ନଜରିଆ, ଲାଇକ୍ ମୋର ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସ ବା ମୋର ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସରୁ ମୁଁ ସେଇଟା ଭାବି, ନା ନା ଆକୁ ଆ ବଡ଼ିଟା ଏଇଆ ଏଇଟା କରିବ। ଏଥିପାଇଁ ଏଇ କଥାଟା ବି ମୁଁ ଦେଖିଛି, ଯେତେବେଳେ ରିସର୍ଚ୍ଚ ସେଣ୍ଟର୍ରେ ଆମେ ଜଏନ୍ କଲୁ, ବିଚୁ ଭାଇ ବି ସେତେବେଳେ କିଛି ଦିନ ଆମ ସାଙ୍ଗେ ପ୍ରାକ୍ଟିସ୍ ବି ଯେତେବେଳେ ଆମେ କରୁଥିଲୁ, ସେତେବେଳେ ମୁଁ ବହୁତ ବଙ୍କା ତେଢ଼ା ନାଚୁଥିଲି। ବିକଜ୍ ମୁଁ ଯେମିତି ସେମାନେ ଜାଣିଛ ଯେ ମୁଁ ବନ୍ଧ, ମୋର ଗୋଟେ ଫାଉଣ୍ଡେସନ୍ଟା ବନ୍ଧ ନୃତ୍ୟ ଥିଲା। ଯେତେବେଳେ ମୁଁ ପ୍ରଥମେ ଓଡ଼ିଶା ଛାଡ଼ିକି ଆସିଲି, ସରି କେଉଁଝର ଛାଡ଼ିକି ଭୁବନେଶ୍ୱର ଆସିଲି, ରମାଦେବୀରେ ପାଠ ପଢ଼ିଲି, କେବଳ ଗଙ୍ଗା ସାର୍ଙ୍କ ପାଖରେ ଶିଖିବି ବୋଲି। 2 ବର୍ଷ ରମାଦେବୀରେ ପଢ଼ିଲି, ପାଠର ତ ଇଚ୍ଛା ନଥିଲା କେବେ ମୁଁ ପାଠ ପଢ଼ିବାକୁ, ବଟ୍ ଏନିୱେ ମାଆ ମୋର ଯେହେତୁ ଟିଚର୍ ଥିଲେ, ପାଠ ନ ପଢ଼ିଲେ ମାନେ ଆଉ କିଛି କରେଇ ଦେବେନି ବୋଲି ମୁଁ ବାଧ୍ୟ ହୋଇକି ପାଠ ପଢ଼ିଲି। ସେଇଟା ଗୋଟେ ମୋର ମାନେ ଏମିତି ଏମିତି ଥିଲା, ଯାହା ବି ହଉ ଆଭରେଜ୍ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ। ତ ମୁଁ ସେଇ ପାଠ କେବଳ ପଢ଼ିଲି ଏଇଥିପାଇଁ, ପାଠ ପଢ଼ିବା ଖାଲି ନା, କାହିଁକିନା ମାଆ କହିଲେ ଏଜୁକେସନ୍ ନହେଲେ ଖାଲି ନାଚ ଝିଅକୁ କିଏ ବାହାହେବ। ଦ୍ୟାଟ୍ ୱାଜ୍ ଦ ରିଜନ୍ କି ପାଠଟା କାହିଁକି ପଢ଼ା ହଉଥିଲା। ଯଦି ମୋତେ ସେଠି ଫ୍ରିଡମ୍ ଦିଆହେଇଥାନ୍ତି, ମୁଁ ଖାଲି 24 ଘଣ୍ଟା ନାଚିଥାନ୍ତି, ମୋତେ ଆଉ କିଛି କରିବାକୁ ଇଚ୍ଛା ନଥିଲା। ତ ଯେତେ ପଢ଼ିଲି ସେତେବେଳେ ସାର୍ ମୋର ଚୌକ ତ୍ରିଭଙ୍ଗ ଆଉ ବେସିକ୍ଟା କେବଳ ରବିବାର ଦିନ, ମାନେ ବିଚୁ ଭାଇ ଏକା ବି ମନ ଭାଇ ବିଚୁ ଭାଇ ସେତେବେଳେ ଏକାଡେମୀରେ ଶିଖୁଥିଲେ, ଆଉ ମୋର ସେତେବେଳେ ମନେ ଅଛି ବିଚୁ ଭାଇ ମନ ଭାଇ ମୋତେ ଛାଡ଼ିବାକୁ ହଷ୍ଟେଲ ସାଇକେଲରେ ଛାଡ଼ୁଥିଲା। ସେଇ ସମୟରେ ସନ୍ଧ୍ୟା ହୋଇଗଲେ ମୁଁ ଏକା ଆସିପାରିବିନି, ହଷ୍ଟେଲ ବନ୍ଦ ହୋଇଯିବ, ମନ ଭାଇକୁ ସାର୍ ମୋତେ ପଠାନ୍ତି ଛାଡ଼ିବା ପାଇଁ। ବିଚୁ ଭାଇ ବି ସେଠି ପ୍ରାକ୍ଟିସ୍ କରେ, ଆମେ ସମସ୍ତେ ସେଠି ମାନେ ବହୁତ କ୍ଲୋଜ୍ଲି ଆମେ ବଢ଼ିଛୁ ସେଠି ସାର୍ଙ୍କ ପାଖରେ। ଆଉ ସାର୍ଙ୍କର ଯିଏ ପଲିସିଟି ଜାଣିଛି, ଆଗ ସ୍ଲୋରେ କରିବ, ତା'ପରେ ମଧ୍ୟମରେ କରିବ, ତା'ପରେ ଦ୍ରୁତରେ କରିବ, ତା'ପରେ ତ ଫେଣ ବାହାର କରିଦିଅନ୍ତି ଯେଉଁ କଥା, ଆକ୍ଚୁଆଲି ସାର୍ ଫେଣ କରିଦିଅନ୍ତି। ତ ସେଇ ଯେଉଁ ପ୍ରାକ୍ଟିସ୍ଟା ମୋତେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ପରବର୍ତ୍ତୀ ଜୀବନରେ ବହୁତ ବହୁତ ସାହାଯ୍ୟ କଲା। ମୋର ବେସିକ୍ ହେଉଛି ଚୌକ ତ୍ରିଭଙ୍ଗ, ଯାହାଟା ମୁଁ ଯେଉଁଟା ବେସିକ୍ ଫାଉଣ୍ଡେସନ୍ ସେଇଟା ମୋର ଗଙ୍ଗା ସାର୍ କରିଛନ୍ତି। ଏଇଟା ମୁଁ ମଲା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ କେବେ ବି ଭୁଲି ପାରିବିନି, ଆଉ ସେଇଟା ତାଙ୍କର ଆଶୀର୍ବାଦ। ଆଉ ସିଏ ମୋତେ କେବେ ଇଚ୍ଛା କରିନଥିଲେ ମୁଁ ଗୋଟେ ଅନୁଷ୍ଠାନ କରେ ବୋଲି, ସବୁବେଳେ କହେ ତୁ ଗୋଟେ ଭଲ ଡ୍ୟାନ୍ସର, ତୁ ପିଲା ତିଆରି କଲେ ତୁ ପିଲାଙ୍କ ଉପରେ ଫୋକସ୍ ପଳେଇବ, ତୁ ନାଚିବୁନି। ମାନେ ତାଙ୍କ ଦେହ ଖରାପ ଥିଲା, ତା ପୂର୍ବ ୱିକ୍ରେ ମୁଁ ଯାଇଥିଲି ତାଙ୍କର ଗୋଟେ ସାଇନ୍ କରିବାକୁ, ମୋର ଜମା ଇଚ୍ଛା ନଥିଲା। ତୁ ସେ ସ୍କୁଲ ଫୁଲ୍ କଲେ ପିଲାଙ୍କ ପଛରେ ପଢ଼ିବୁ, ତୁ ଗୋଟେ ଭଲ ଡ୍ୟାନ୍ସର ଭାରି ମାନେ ପୁରା ଗୋଟେ ନାଁ କରିଥାନ୍ତୁ। ଯାହା ହଉ ସେଇଟା ମୋର ଆଶୀର୍ବାଦ ଯେ ସାର୍ଙ୍କର ମୋ ଉପରେ ବହୁତ ଭରସା ଥିଲା, ଆଉ ସେଇ ଆଶୀର୍ବାଦଟା ପାଇଁ ମୁଁ ସେ ତାଙ୍କ ଭରସା କେବେ ଭାଙ୍ଗିବିନି, ସେ ବିଶ୍ୱାସ ବି ମୋର ନିଜ ଉପରେ ଅଛି। ତ ସେଇ ଯେଉଁ ବେସିକ୍ କଲା ପରେ ସାର୍ଙ୍କ ପାଖକୁ ଗଲି, ସେତେବେଳେ ମୁଁ ଆଇଟମ୍ କିଛି ଶିଖିନଥିଲି। ତୁମେମାନେ ଜାଣିଛ ବେସିକ୍ଟା କେତେ କରିବ, ବଡ଼ିଟା ପଲିସ ହେଇସାରିଲା ପରେ ତୁମେ ଆଇଟମ୍ ଶିଖିପାରିବ। ସେତେବେଳକୁ ବିଚି ଭାଇ ଏକା କେତେ ଦିନ ଶିଖେ, ବଟୁ ଶ୍ରୀତ କମଳା ଶଙ୍କରାହରଣ ସେମାନେ ନାଚୁଥିଲେ, ମୁଁ କିଛି କରିପାରୁନଥିଲି। ମୋ ସାଙ୍ଗରେ ସୁର ମହାପାତ୍ର ବୋଲି ଗୋଟେ ଗୋଟି ପୁଅ ଡ୍ୟାନ୍ସର ଥିଲା, ସିଏ ଏବେ ବି ଶିଖଉଛି। ସିଏ ଯେମିତି ବଙ୍କା ତେଢ଼ା କରୁଥିଲା, ମୁଁ ଏବେ ରିଏଲାଇଜ୍ କରୁଛି ମୁଁ ସେମିତି ବଙ୍କା ତେଢ଼ା କରୁଥିଲି। ସାର୍ଙ୍କ ନଜରରେ ମୁଁ ଜମା କେବେ ଆସୁନଥିଲି, ମୁଁ ଗାଳି ଖାଉଥିଲେ, ଆଇ ୱାଜ୍ ନଟ୍ ଭେରି ଫୋକସ୍ଡ ସେତେବେଳେ। କିନ୍ତୁ ମୁଁ ସେତେବେଳେ କେଉଁଝର ଆଜ୍ ଏ ଡ୍ୟାନ୍ସର ବହୁତ ନାଁ କରିଥିଲି, ବନ୍ଧ ନାଚୁଥିଲି। ଲୋକମାନେ କ'ଣ ଯେତେ କଷ୍ଟ ଜିନିଷ ଦେଖିବେ, ତାଳି ମାରିଦେ, ଆରେ ଓ କେଉଁଝର ସବୁଠୁ, ମୋତେ କେଉଁଝର ଜୁଏଲ ଗୋଟେ ମାନେ ଉପାଧି ମିଳିଥିଲା ସେତେବେଳେ, କେଉଁଝର ଜୁଏଲ। ଛୋଟ ପିଲା ହିସାବରେ ମୁଁ ଖେଳୁଥିଲି, ମୁଁ ନାଚୁଥିଲି, ମୁଁ ଗାଉଥିଲି। ତ ସେତେବେଳେ ମୋତେ, ମୁଁ ସାନ ପିଲା ଥିଲି, ମୁଁ 17-18 ବର୍ଷରେ ରିସର୍ଚ୍ଚ ସେଣ୍ଟର ଜଏନ୍ କଲି, ସମସ୍ତଙ୍କଠୁ ମୁଁ ୟଙ୍ଗ ଥିଲି ସେଠି।
तो मुझे जो सार मत नजर कर मत बहुत नेग्लेक्टेड फील है गोटे पॉइंट में मुझे लिखिली मैम मुझे पढ़े मतलब भल लगुनि से तो फोन नाला चिट्ठी रे रिप्लाई आसला तू जदि सेठु फेरी आसु पाठ अधा करके जाइछु जदि फेरी आसु मु तते घरे पुरेबिनी दिस वाज द टीचर्स मेंटालिटी सीरियसली मां मते मोर माने दुर्भाग्य जे चिट्ठी गुडा मु रखि परनी चिट्ठी रे लेखा जदि सेठु घरु आसिबु घरे मु पुरेबिनी एंड माय मोर मोर माने माने भारी मदर डोमिनेटेड फैमिली तो मो बापा कहले सी चाहूनी ताको भल लगुनी सेठी ना तमे ताको हकर हकर नेक दे छाडना से पूरा गोटे एटलीस्ट 2 वर्ष कंप्लीट करू तापर आसीओ ता बाहागर कर दे एटा ना पाठ पढला ना नाच करला माने बहुत डिसअपॉइंटेड आ एमती अवस्था भितर मु सेठी बाध्य होई कि 2 वर्ष रहबा को बाध्य होली अगेन इट वाज डेस्टिन्ड डेढ़ वर्ष पर्यंत सार मते नोटिस कर नथले डेढ़ वर्ष पर्यंत से मत भूल भाल कले बहुत माड़ खुला सार माड़ एत काटूला छुआ मैंने मुझे भी मन पड़े मतलब मैंने कष्ट मत पर नाली मुझ गोरा आउ टे गोरा थी बोधे नाली पर पांच आंगुली थापड़ बजे पर कान मूल बहुत बाड़ती आने कस्तूरी नाचुला मुझे समस्ते ना काबे बेपा से सब भल नाचुले मुझे नाचु नी मत गोटे पॉइंट बहुत डिसअपॉइंटेड है मुझे पलैबी कि जो डेढ़ वर्ष पर आम पाथफाइंडर रिलीज हबार है ता पूर्वरे मैंने रशिया जाइले सब डांसर मैंने से मोर लाइफ गोटे टर्निंग पॉइंट मुझे सब इंटरव्यू रे कहे आज भी कहूँ मुझे भूल से जो देढ़ मास सार जो गंगा सार रही है मुझे जो कह फेण करवा प्राक्ट से गंगा सार चौक बसिक भजा गोलू फुल देखेबू मैंने आज आज से रियलाइज कर हाउ इम्पोर्टेंट इट वाज ऑनेस्टली कहूँ पगल भाई मुह करूँ तो बुझीपरि तोर एक्सप्रेशन कौन हो से गुड़ा सब मोपाई गोटे गोटे मानने आशीर्वाद मुना रियलाइज करा से रियलाइज करूँ नी पर मुहूर्त जो आम प्रोग्राम ठिकाना है सार मत बट बजाऊ पखज बजे आम समस्त प्राक्ट कर देखलु सार से मैंने रशिया फेरलापर मुझ पचर नाचली मुझ तो आज इट इज पचर मुझे भल करनी सार मत भल पाती मुझे करे ढाई थी से दिन मत कहले कि ए आगु का मो पचर सुर भाई ठिया है पचुक नी अबे तू क्यों झर आसे आगु को दिस वाज द वर्ड आई स्टिल रिमेम्बर बिकॉज दैट लाइन दैट डे एंड दैट मोमेंट चेंज्ड माय होल लाइफ से दिन मो आगु का से आ पछ को केबे जाइनी सेते बेले सब कंपोजिशन रे मु रहली सबुथरे मु रहली सेटा आम डांस फैटर्निटी देखिंट मोर कलिग्स मैंने देखिंटर किसी जनकर एनिमी शिकार भी हेली समस्ते टे ईर्षा भी कले बट एगेन से गुड़ा सब छोट छोट जिनस मुझे हिंड्रांस भाविनी कि हडल्स भाविनी एम सागर में मिसिक प्रोग्राम कल जो जहाँ प्रोग्राम है आई वाज इन द फ्रंट लाइन आते बड़े मुझे जो दिन संगीत नाटक एकाडेमी तरफ रु गुरुजी मो ना दे स्टूडेंटर मानते से जो गोटे से 90s होता एकाडेमी सेंट्रल डांस एकाडेमी सेंट्रल संगीत नाटक एकाडेमी गोटे प्रोग्राम अरेंज करता जो थे सब गुरु मान बेस्ट जड़े जड़े गुरु मैंने से सिलेक्ट करेंगे बोली दिखाई मन अच्छे मोर देव सारंकर शैली संगीता दास गुरुजी मो ना यंग डांसर्स भी गुरुजी मो ना देते आउ किए किए थे आरोप मन ना मोर से इयरटा भी मन ना गोटे पंडिचेरी प्रोग्राम पर संगीता पर कहला आई वाज श्योर कह हाँ ये प्रोग्रामटे गुरुजी निजे बजे भुवनेश्वर सार बजे थे सो से एक्सपीरियंस गुड़ा आज मत हेल्प कर सब फर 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 मानने फर सेयर सेयरिंग अल दिस् मत लगुच्छे से जो एक्सपीरियंस गुड़ा आज काम भी मत आज दुनिया देखिले भी से एक्सपीरियंस गुड़ा मत आज भी सपोर्टिंग सिस्टम भाया काम कर तो से दिन मुझे रियलाइज करी हुए तो क्यारिययर मुझे जो दिन सार मत सोलोइस्ट हिसाब से एकाडेमी तरफ नाचापे से दिन ठूँ मो भितर गोटे गोटे स्ट्रंग गोटे दृढ़पण जोटा से पर्यंत मुझे गोटे नाच को क्यारिययर करी आग को जापरि से ना से दिन ठूँ प्रबाबली इट बिकेम मोर स्ट्रंग इन मी तो मुझे आगे जावाई आगू को जीवापाई हला तापर मोर से ओडिया फैमिली मो बापा टिके मोर लेट चाइल्ड मुझे तो बापा बयस अनुसार बापा कहले मुझे मरजी तो बाहागर करनी नाच नाचुचु बोली तो कई बाहागर राजी होना केत जगार बाहागर भांगला एमती 8-10 प्रस्ताव गला भल प्रस्ताव तो कई मन एत मन धरिकी मैंने दिन आसिक कादे मुझे तुम तो कह नाच शिख शिख अबिका जो नाचटा को मुझे फोकस कर मतलब मो बापा सागर गोटे अद्भुत बंडिंग मोर से जी न देखी से विश्वास करनी मो माँ कही आई वुड हाव
ଇଗ୍ନୋର୍ଡ଼, କିନ୍ତୁ ମୋ ବାପା ଯେହେତୁ କହିଲେ, ମନ ଦୁଃଖ କରି କହିଲେ, ମା ଯଦି ମୋତେ ବାଧ୍ୟ କରିଥାନ୍ତେ ସେତେବେଳେ ଧୀରେ ଧୀରେ ମୁଁ ଷ୍ଟ୍ରଙ୍ଗ ହେଇଯାଉଥିଲି ନିଜ କ୍ୟାରିୟର ପାଇଁ। ତେଣୁ ମା ଯଦି କହିଥାନ୍ତେ ମୁଁ ତମକୁ କାହିଁକି ନାଇଁ, ଆମେ ଷ୍ଟାଇପେଣ୍ଡ ପାଉଥିଲୁ 750 ଟଙ୍କା, ମାଆଙ୍କୁ ଆଉ ଡିପେଣ୍ଡ କରିବାକୁ ପଡ଼ିନଥାନ୍ତା। ମା ଯାହା ହେଲେ ବି ବାପା ମାଆଙ୍କର ଯେ ଲିମିଟେଡ଼ ସୋର୍ସରେ ମୁଁ ବଞ୍ଚିବାକୁ ସେତେବେଳେ ପଡ଼ୁଥିଲା ମୋତେ। ତ ଏନିୱେଜ୍ ସେତେବେଳେ ମୋ ବାପା କାନ୍ଦିକି କଥା କହିଲେ, ମୁଁ କହିଲି ହଉ ତମେ ଯେଉଁଠି ବାହାଘର ଠିକଣା କରିବ ବା ହେଇଯିବି, ଆଉ କ'ଣ କରିବି, ଆଉ କିଛି କିଛି ଉପାୟ ନଥିଲା। ସେତେବେଳେ ଆଇ ୱାଜ୍ ଲଷ୍ଟ, ମାନେ ୱିଥ୍ ଦିସ୍ ନେମ୍ ମୁଁ ଜଣେ ସିନିୟର, ମାନେ ମୁଁ ଜଣେ ଭଲ ଡ୍ୟାନ୍ସର ବୋଲି ଯେତେବେଳେ ସମସ୍ତେ ରେକଗ୍ନାଇଜ୍ କରିବା ଆରମ୍ଭ କଲେ, ସେତେବେଳେ ମୋର ବାହାଘର ପାଇଁ ବାପା ବ୍ୟସ୍ତ କଲେ। ସେଇଟା ବି ମୋ ଲାଇଫ୍ ଲାଗିଲା କି ବୋଧେ ଏତିକି, କାହିଁକିନା ସେତେବେଳେ ବାହା ହେଲା ବେଳେ ନାଚଟା ରହିବ ବୋଲି କେବେ କେହି କେହି ଚିନ୍ତା ବି କରିନଥିବେ ସ୍ୱପ୍ନରେ। ଆଉ ମାଆର ପ୍ରିନ୍ସିପଲ୍, ଘର ଆଗ, ଘର ଦେଖିକି ଯଦି ତୁମେ ଘର ସବୁ କାମ କରିକି ଘରେ ଯଦି ନାଚ କରିପାରିବ ସେଇଟା ତୁମେ କରିବ, କିନ୍ତୁ ଘରଟା ଆଗ ପ୍ରାୟୋରିଟି, ସେଇଟା ହେଉଛି ମଦର ଇନ୍ଷ୍ଟ୍ରକ୍ସନ୍। ଯଦି ବି ମୁଁ ଏଠି ବର ସାଙ୍ଗରେ କଜିଆ କରିକି ଘରକୁ ପଳେଇ, ମୁଁ ଘରେ ମାଆ ପୁରେଇ ନଥାନ୍ତେ। ଦ୍ୟାଟ୍ ୱାଜ୍ ଦ ସିଚୁଏସନ୍ ଆଇ ଏମ୍ ଟେଲିଂ ୟୁ। ସେଇ ସିଚୁଏସନ୍ ତୁମେ ଭାବ, ବାପା ମାଆଙ୍କ ରେସ୍ପେକ୍ଟଟା ରଖିବା ପାଇଁ ତୁମର ତୁମ ନାଚଟା ଆଲାଉ କରା ହଉ ନ ହଉ, ଗୋଟେ ପରିବାର ଭିତରେ ତୁମେ ବାନ୍ଧି ହେଇଯିବ। ଆଣ୍ଡ ୟୁ ମାନେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସରପ୍ରାଇଜ୍ ଲାଗିବ, ଇଟ୍ ୱାଜ୍ ନଟ୍ ଏ ଲଭ୍ ମ୍ୟାରେଜ୍। ମୋ ବାପା ଦେଖିକି ଠିକଣା କରିଥିଲେ, ବାହାଘର ଦିନ ମୁଁ ମୋ ହଜବେଣ୍ଡକୁ ଦେଖିଛି। ମୁଁ ତା ପୂର୍ବରୁ ତାଙ୍କ ସାଙ୍ଗେ ଥରେ ବି କଥା ହେଇନି, ସେତେବେଳେ ବେଶୀ ଏଇଟା ନଥିଲା। ଆଉ ସେତେବେଳେ ମୁଁ ରେସ୍ପେକ୍ଟ କରୁଥିଲି ମୋ ବାପାଙ୍କ ଭ୍ୟୁକୁ। ମୋ ବାପା ଯାହା କରିବେ ମୋ ପାଇଁ ଭଲ କରିବେ ଭାବିକି, ଆଖି ବନ୍ଦ କରିକି ଯେଉଁ କୂଅକୁ ଡେଇଁ ପଡ଼ନ୍ତିନି ସେମିତିଆ, ନଈକୁ ଡେଇଁ ପଡ଼ନ୍ତି ସେମିତିଆ ମୁଁ ମାନେ ବାପାଙ୍କ କଥାରେ। ଏଗେନ୍ ଏଇଠି କହିବି, ମୋ ବାପାଙ୍କ ଉପରେ ମୋର ଅସୀମ ବିଶ୍ୱାସ ଥିଲା। ମୁଁ ଜାଣିଥିଲି ବା ମୁଁ ଫିଲ୍ କରିଥିଲି, କାହିଁକିନା ମୋର ସବୁ କଥାକୁ ସିଏ ଅନ୍ଧ ଭାବରେ ଆକ୍ସେପ୍ଟ କରୁଥିଲେ। ଏଣୁ ମୋର ତାଙ୍କ କଥାଟାକୁ ବାଧ୍ୟ ହେଲି ଏଇଥିପାଇଁ ଯେ ମୁଁ ସିଏ ମୋ ବାପା ମୋ ପାଇଁ ଯାହା କରିବେ ଭଲ କରିବେ। ଏଗେନ୍ ଇଟ୍ ୱାଜ୍ ଡେଷ୍ଟିନ୍ଡ, ଆଇ ଗଟ୍ ମ୍ୟାରିଡ଼୍ ଇନ୍ ଦିସ୍ ଫ୍ୟାମିଲି। ଆଜିକା କୋରିଓଗ୍ରାଫି, ଯେମିତି ଆମେ କହିଲେ ମୁଁ ଯେମିତି ଲାଜରେ ସରିଗଲି ଆଜ, ପ୍ରଥମ କଥା ଗୋଟେ କୋରିଓଗ୍ରାଫି କରିବା ପୂର୍ବରୁ କାହା ପାଇଁ କରୁଛି ସେଟା ଆଗ ମୁଁ ଭାବିବି। ଗୋଟେ ମ୍ୟୁଜିକ୍ର ସେନ୍ସଟା ସବୁ ଡ୍ୟାନ୍ସରଙ୍କର ଅଛି, ଡ୍ୟାନ୍ସରଙ୍କର ଅଛି, କିନ୍ତୁ ଗାଇବାଟା ସମସ୍ତଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ବହୁତ ଭଲ ହୁଏନି। ମୋତେ ଲାଗେ କି ଏଗେନ୍ ଠାକୁରଙ୍କ ଆଶୀର୍ବାଦ, ମୋ ବାପା ମୋତେ ମୋ ଗୀତ ବହୁତ ଭଲ ପାଆନ୍ତି, ମୁଁ ତାଙ୍କ ପାଇଁ ଗାଏ, ସୋ ଆଇ କ୍ୟାନ୍ ସିଙ୍ଗ ୱେଲ୍। ମୁଁ ଗୀତ ଭଲ ଗାଇପାରୁଥିଲି ବୋଲି ବିଚି ଭାଇ ବି କହିବ, ସାର୍ଙ୍କର ଯେଉଁ କମ୍ପୋଜିସନ୍ ଯେତେ ଦିନ ହୁଏ, ଧର ଗୋଟେ ଲାଇନ୍ ହେଇଗଲା, ସେଇଟା ବାରମ୍ବାର ସାର୍ ସେଇଟା କୋରିଓଗ୍ରାଫ୍ କରିବେ କି ତା'ର ସଞ୍ଚାରୀ କରିବା ପାଇଁ 5-10 ଥର ଗାଇବାକୁ ପଡ଼େ, ସେଇଟା ମୁଁ ଗାଏ। ସାର୍ଙ୍କ ବେକଟା ଏମିତି ଚିପା ହେଉଥିବ, ଏଣୁ ସାର୍ ସେତେବେଳେ ରାଗେ, ଲୋକଟା କେତେ ଚିପା ଖାଉଛି, କେବେ ନାହିଁ କରୁନାହାନ୍ତି, କେବେ ନାହିଁ କରିବେନି, ତମେ ଚିପୁଥାଅ, ମାନେ ବିଞ୍ଚୁଥିବ ଯଦି ବିଞ୍ଚୁଥାଅ, କିଛି ହଁ ନା ଥାଉ ସେତିକି କହିବେନି। କିନ୍ତୁ ସେତେବେଳେ ସମସ୍ତେ ପଳେଇଥିବେ, କିଏ ସାର୍ ଏମିତି ଢୋଳେଇ ପଡ଼ିଲେ, ଧର ଏମିତି ଢୋଳେଇ ପଡ଼ିବେ, ଆଉ ସମସ୍ତେ ଯିଏ ବସିଥିବେ ଚୁପଚାପ ପଳେଇବେନି, ମୁଁ ଘସିଥିବୁ, ଘର ସାହା ବନ୍ଦ ହେଇଗଲେ ସାର୍ଙ୍କ ନିଦ ଭାଙ୍ଗିଯିବ ନା। ସେତେବେଳେ ଏତେ ରାଗ ଚିପି ଦେବି ଜୋରରେ ଯାଉଛି, ଏତେ ରାଗ ଲାଗେ, ଏତେ ରାଗ ଲାଗୁଥିଲା। କିନ୍ତୁ ସେଇ ଜିନିଷଗୁଡ଼ା ଆଇ ଏମ୍ ରିଅଲାଇଜିଂ ଟୁଡେ ହାଉ ହେଲ୍ପଫୁଲ୍ ଇଟ୍ ଇଜ୍। ବାରମ୍ବାର ଯେଉଁ ଧର ବେଳେବେଳେ ସେଇଟା କଲୁ, ଯେ ଲାଇନ୍ଟା ହେଇଛି, ମୁଁ ଏଇ ଯେଉଁ ଆମର ପର୍ଟିକୁଲାର୍ଲି ଏଇ ସମୟଟା କହୁଛି, ଯେତେବେଳେ ଆମର ଚମ୍ପୁ ସିରିଜ୍ ପୁରା ଶିଖା ହେଉଥିଲା, ସମସ୍ତେ କିଛି କିଛି ଶିଖି ସମସ୍ତେ କରିସାରିବେ, ତା'ପରେ ସାର୍ ଗୋଟେ କ୍ୟାମେରା, ତାଙ୍କର ବହୁତ ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟ ରେକର୍ଡ଼ିଂରେ, ଛାତ ଉପରକୁ ଯେ ମୁଁ ପୁରାଟା ନାଚିବି, ସାର୍ ରେକର୍ଡ଼ କରିବେ, କେଉଁଠି କ'ଣ ଚେଞ୍ଜେସ୍ ହେବ, ସେଇ ଜିନିଷଗୁଡ଼ା ମୋତେ ଆଜି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସେଇଟା ବହୁତ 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 ହେଲ୍ପ କରୁଛି ଫର୍ ମାଇ ନ୍ୟୁ ୱାର୍କ। ଏଣୁ ନ୍ୟୁ ୱାର୍କ କରିବା ପାଇଁକି ଯାଇକି, ମୁଁ କିଛି ନୂଆ କରିବାକୁ ଯାଇକି, ମୁଁ ସାର୍ଙ୍କର ଯେଉଁ ଟିଚିଂସଟା ଭୁଲିନି, ସେତିକି ମୁଁ କହିପାରିବି। ମୁଁ ନୂଆ କରିଛି, ବହୁତ ନୂଆ କରିଛି, କିନ୍ତୁ ସବୁଥିରେ ତାଙ୍କର ଛିଟାଟା ରହିଛି ଆଜ୍ ଇଟ୍ ଇଜ୍, ବିକଜ୍ ମୁଁ ସେଇଟାକୁ କେବେ ରୁଟ୍ଟାକୁ ଭୁଲିନି, ଯାହା ଶିଖିଲି, ଯାହା ତାଙ୍କଠୁ ଆକ୍ସେପ୍ଟ କଲି, ସେଇଟାକୁ ମୁଁ ମୋ ଜାଣତରେ ହଉ ଅଜାଣତରେ ହଉ ପର ନ୍ୟୁ କୋରିଓଗ୍ରାଫିରେ ତା'ର ରିଫ୍ଲେକ୍ସନ୍ଟା ରହୁଛି, ଯେଉଁଟା ମୁଁ ଅଡ଼ିଏନ୍ସମାନଙ୍କଠୁ ପାଇଛି, ସେଇଟା ମାନେ ପ୍ରଶଂସା ପାଇଛି, ବା ତାଙ୍କର ମାନେ ଯେଉଁ କହନ୍ତି ତାଙ୍କର ମାନେ ଆକ୍ସେପ୍ଟାନ୍ସ ପାଇଛି ଆଜ୍ ଗୁରୁ କେଳୁଚରଣ ମହାପାତ୍ର ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ। ଏଣୁ ମୁଁ ଆଜି ମାନେ ବହୁତ ଓପନ୍ଲି ଆଉ ବହୁତ ଖୁସିରେ କହିବାକୁ ଚାହୁଁଛି, ଆମ ପିଢ଼ିର ମାନେ ମୋର ଗୁରୁ ଭାଇ ଧର ବିଚି ଭାଇ ଯାହା କରିଛି, ତା କାମରୁ ବି ମୁଁ ଶିଖିଛି ବହୁତ, ଆଉ ବହୁତ ଡେଡିକେଟେଡ଼ଲି ସେ ଯେଉଁ ସିଙ୍ଗଲ୍ ମାଇଣ୍ଡଲି କରିଛି, ଆଉ ତା'ର କାହାକୁ ଭୟ ନାହିଁ, ଟିକିଏ ଅଲଗା ନେଚର୍, ମଣିଷ ପାଞ୍ଚ ମଣିଷ ମାନେ ଭାଇ ଭଉଣୀ 5 ଜଣ ହେଲେ ବି ନେଚର୍ ଅଲଗା, ତା'ର ନେଚର୍ ଅଲଗା, କିନ୍ତୁ ତା'ର ଫୋକସ୍ ଏକ,
आमे गोटे दिशा रे काम करचु गोटे जिनस करचु आमर एंगल होचे डिफरेंट मु मोर को एंगल को जेंति पांच जन अंध को गोटे हाथी को छेड़ा कर देले पचराला हाथी रो शेप कोन जे तार गोडटा थला कहला हाथी एमतिया जे तार पेटटा थला हाथी एमतिया सो डांस लाइक ओडिसी फॉर मी इज वन फैमिली गोटे फैमिली रे जेंति पांच जन पिला अलग अलग नेचर रे जन्म हेतांती एणु मु मो अनुसार मु मोर लाइफ को केमिति एक्सेप्ट करछि मु कोन गुरुजी को तो सिखि छि मो वे रे सिखि छि गोटे क्लास रे जहाँ पांच जन पढ़ती पांच जन कर व्यू समान न थाए सेंति मो व्यूटा जहाँ मु सही व्यू को आ सही टीचिंग को नहीं के आगो को जाई छि मु एक कथा डेफिनेटली सत कथा तमे जदि सही स्टैग्नेंट हे जीव ताहले आगो को जाई परिबनी चेंज इज कांस्टेंट चेंज ता सब बेले होतबो किंतु विथ ऑल चेंजेस वी शुड नॉट फॉरगेट आवर रूट चौक त्रिभंग जदि मु भूली जीवी ओडिसी नाच आगो को मु नै परिबि तम माने कहो चौक त्रिभंग जो बेसिक पोस्चर हमको दिया है छि जदि ताको इग्नोर करि मु खाली डेई भी दौड़ी भी सेते ओडिसी नाच हे जीवो जो एक दुई तीन आमे बॉडी मूवमेंट को रगड़े कि गंगा सर मते करै छथि सेगुडा कोन लिभि जीवो सेगुडा लिभि बनी ऑल दोस आर इंपैक्ट्स ऑन आवर वर्क टुडे जहां भी तमे नुवा काम करछो कोटे नुवा थॉट एट नुआ काम करछि धर मु बिंदुरु सिंधु बोली गोटे डांस ड्रामा जोटा तुम फेस्टिवल पे पठेली हठात गोटे कंटेम्परेरी थिंकटा मु माने एक्सेप्ट करि पारले जोटा तुम फटकिना एक्सेप्ट करि पारले बिकॉज़ तुम एई दुनिया रो छुआ करि पारिबो किंतु मु करि पारलिनि मते सेति पे डेढ़ वर्ष भाबियक पड़ला कोन कले एटा ओडिसी भळिया दुसिबो मु जहा करछि एक्जेक्टली ओडिसी बोली मु से कथा भी कहिबिनि आई एम आल्सो यूजिंग समथिंग बट ब्लेंडिंग विथ माय ओन आइडियाज जोटा लोक माने कहिबेनि एटा गोटे ओडिसी रु जाय के कथक भळे दिसलानी सेटा कहिबेनि फॉर श्योर मु सेटा तुमको ग्यारंटी लिखि देबी कोठी ओडिसी रो मर्म कोन ओडिसी कोन मु मो अनुसार जहा बुझिछि सेटा को बंचेई के रखी के आगो को काम करूछि आ करबी मध्य एणु ओडिसी मु कोन ओडिसा रे लोक माने कोन ओडिसा रा चाली चलनी कौन ओडिसा रा झियो मानकर संभ्रमता कौन सेमानकर लज्जा कौन सेमानकर पारिवारिक माने एटमॉस्फेयर कौन ताठु हम तो मु तो बाहर सोसाइटी रे बडिनी मु आरी भीतर बडिली ओडनीटा खसी गले मा आखि देखे दे ओडनी पका से जिंसटा आम आगे अछि सेटा वी कैन नॉट जस्ट थ्रो इट आउट एंड पळै परिबुनी सेई केतटा जिंस आमे आमे आम परिवार रु सिखि थाई आम सोसाइटी रु सिखि थाई आ सेई गुडा ही आमर संपद ताकु ही नहीं आम आगे जावा से विश्वास तो मोर सब थिला जेते बेल ठू आरंभ करछि काम आगो को मध्य थिबो मु जहा करूची किछि जण पिला निश्चित भाबरे मोर जो तैयारी करछि जो मानको मोर विश्वास सेमान को भितरे भी सही जो मनोवृत्तिटा थिबो आगो को जो काम करिवे सेमाने एई आर चौक त्रिभंग तार यूजेस इन डिफरेंट वे बहुत जिनस हेई पारिवो केळु सर जहा कर देछथि ब्रिलियंट ताकु सी किछि जिनस छाड़ी नांती तुम्हें तांकु छाड़ी कि तुम आगे जाई परिवन तुमको त्रिभंग अभंगर कॉम्बिनेशन करी परिवो किंतु सीए जेमती करचंती ताठू बाद अलग कौन कले भलो दिसिबो सेटा हमको करियार अछि आ इट शुड लुक लाइक ओडिसी एंड आमे गोड़ उठे आमे जानी छु प्रथम रु मु तो जानी छु मो कथा कहू छी प्रथम रु भरतनाट्यम गोटे स्ट्रेट जिनस जंप अछि तांकर आमर सेई जिनसटा आमे उत्प्लवन कहू छी गोटे आम जंप रे भी गोटे लालित्य अछि जो लालित्य जिनसटा मत लगुच किसी जगह वी आर मिसिंग टुडे मुझे जाननी भविष्य में कौन हम इन फ्यूचर डांसेस सेटा किंतु जदि आमे ध्यान रखियो तुम मैंने थरे एनालाइज कर आखि बंद करके सार नाची थिले धीर समीर बिची भाई नाचुच धीर समीर मन भाई नाचुच धीर समीर केमी धीरे धीरे से ही जिनसटा अच्छी सी ता बडी जहाँ भल दुसे से किंतु रूटा भूली ना मोर कहार उद्देश्य हूँ आम नुआ जहाँ काम करूचे जहाँ भी करवा आग को आम रूटा आम भूलवा उचित नुह एणु यो लाजरे सरीगली आज हो प्योर डांस हो पल्लवी हो तार गोटे गोटे मानने आमको स्केचटा आम भितर रहा दरकार रूटा हूँ स्केच ता स्केच तुम ताको केमी सजेब एंड तार जो तार जो जो मार्मिक अर्थ जो मंगलाचरण कौन बटू कौन पल्लवी कौन तार विश्लेषण तुम थर कर देखियो मंगलाचरण सार जो ना दे कहीं अंत तुम एने बड़े तुम समस्ते जो बस समस्त प्रोफेशनल डांसर्स समस्ते नाच को भल पाओ समस्ते नाच को रेस्पेक्ट कर तुम चिंता कर कहीं मंगलाचरण करके बटू कराई तार प्यूपिल जो स्टूडेंट मैंने से बटू नाच शिखिले मोपाई तो लगे बटू नाच हूँ गोटे मानने पर्याय जोटा सब जो डांसर कम्प्लीट कलापर पल्लवी अभिनय मोक्ष सबू
ଇଜି ହେଇଯିବ। ସେଇଥିରେ ଚୌକ ତ୍ରିଭଙ୍ଗ ଅଭଙ୍ଗର ଏତେ ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ପ୍ରୟୋଗ କରୁଛନ୍ତି ସାର୍, ସେଇଟାକୁ ତମେ ଯଦି ମାଷ୍ଟର୍ଡ କର, ତମେ ଯଦି ପ୍ରାକ୍ଟିସ୍ କରିକି ପୁରା ଦେହରେ ପିଆଇ ଦେଲ, ଆଉ ସବୁ ଜିନିଷ ଗୋଟେ ଲୁକ୍ ନାଇସ୍। ଆଉ ସେଇଟା ଯଦି ତମେ ପିଓରଲି ମାନେ ମନ ଦେଇକି ବଳ ଦେଇକି ପ୍ରାଣ ଦେଇକି ଶିଖିଲ, ତାରି ସେଇଟା ହେଉଛି ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର୍ ବୋଲି ମୁଁ ଭାବେ। ତା ଉପରେ ତମେ ବିଲ୍ଡିଂ 8 ତାଲା କ'ଣ 80 ତାଲା କଲେ ବି ଇଟ୍ ୱିଲ୍ କିପ୍ ଇଣ୍ଟାକ୍ଟ ୟୋର୍ ଷ୍ଟାଇଲ୍ ଆଣ୍ଡ ୟୋର୍ ଟ୍ରାଡିସନ୍, ୟୋର୍ ଭାଲ୍ୟୁ, ଯାହା ବି ତମେ କୁହ। ଏଣୁ ସବୁ ଜିନିଷରେ ଯାହା ବି ମୁଁ କରିଛି, ଯାହା ବି କରୁଛି, ସେଥିରେ ନ୍ୟୁ କୋରିଓଗ୍ରାଫିରେ ନ୍ୟୁ ଥଟ୍ ଆସିପାରେ, କିନ୍ତୁ ଆମେ ନ୍ୟୁ ଚୌକ କରିବାନି, ନ୍ୟୁ ତ୍ରିଭଙ୍ଗ ନାହିଁ। ତ୍ରିଭଙ୍ଗର ଗୋଟେ ମାପ ଆମକୁ କରିଦିଆଯାଇଛି, ସେଇ ମାପକାଠି ଭିତରେ, ସେଇ ଫ୍ରେମ୍ ଭିତରେ ଆମକୁ ଆଗକୁ ଯିବାର ଅଛି।